आ जाइए हमारे पास में मारुति सुजुकी की अल्टो और इसके बाद हम चेक करेंगे अर्टिगा। तो देखते हैं सस्पेंशन में क्या क्या प्रॉब्लम हो रही है इस गाड़ी में, क्योंकि सस्पेंशन के लिए ही गाड़ी ये आई है। तो देख सकते हैं ये जो है कट की काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ कर रही है खड़े गाड़ी में। जो है देख सकते हैं लेफ़्ट राइट हम स्टीयरिंग मार रहे तो काफ़ी ज़्यादा जो है ना गाड़ी नॉइज़ क्रिएट कर रही है। तो जो गाड़ी चलाने का एक्सपीरियंस होता है, मज़ा होता है, वो पूरी तरीके से गाड़ी जो है ख़राब कर देती है। हल्का सा भी बर्दाश्त नहीं करती है ख़राब रास्ता। तो हमने यूनिवर्सल जॉइंट भी चेक करना है, और ये रहे इसके स्टीयरिंग एंड, इसे भी चेक कर लेना है, और ये रहे इसके रैक एंड जिसे इनर एंड भी कहा जाता है। तो ये जो सारी चीज़ें होती है स्टीयरिंग के रिलेटेड, इसे सारी चेक करना है। तो अभी हमने जो है स्टीयरिंग लेफ़्ट राइट मारा था तो कट की कंटिन्यू आवाज़ आ रही है। इससे ये पता चल जाता है कि किसी न किसी चीज़ में जो है प्ले बढ़ चुका है। तो खोलते इसके टायर सबसे पहले, और टायर खोलने के बाद हम चेक करेंगे किस किस चीज़ों में ये प्रॉब्लम है। इन तीनों चारों चीज़ों के अंदर ही एक प्रॉब्लम हमें मिल जाना चाहिए। तो देखते हैं हम राइट साइड से पहले। तो इस साइड से जो है आवाज़ थोड़ा कम आ रहा है, और अब देख रहे हैं हम लेफ़्ट साइड। तो लेफ़्ट साइड से थोड़ा थोड़ा आवाज़ आ रहा है, तो हम इस साइड का भी जो है व्हील निकाल लेते हैं, और अब हम चेक करते हैं इसका प्ले। तो उसका हमने सब कुछ चेक कर लिया है। तो हम इसकी जो है रैक खोल रहे हैं। आप बोलोगे कि डायरेक्ट आप रैक कैसे क्या डाल रहे हो, ना आपने इसके टायर रॉड एंड चेक किए, ना ही रैक एंड चेक किए। तो हमने जो है इसे एक हफ़्ता पहले ही गाड़ी को जो है चेक कर लिया था, इसका बूट निकाल के, रबर बूट। तो हमें डायरेक्ट जो इसमें क्लियरली चेक हो गया था कि इसकी जो रैक है, इसका एक बूश वगैरह जो होता है वो ख़राब है, और इसका जो एक रैक में जो एक रॉड होता है वो भी जंग खा चुका था। तो जिस वजह से जो है इसकी रैक हमें कंप्लीट डालना होगा। तो देख सकते हैं 3745 रुपये की जो है कंप्लीट रैक है, नई रैक है, और देख सकते हैं एकदम ओरिजिनल है। तो इसमें जो है हमें सब कुछ टोटली ऑल टोटल मिल जाए, जैसे इसके अंदर स्टीयरिंग एंड, रैक एंड, रबर बूट, और एकदम नई चीज़ें मिलती है। तो देख सकते हैं आफ्टर मार्केट में हमें जो है ये बुश मिलते हैं, किट मिलती है। तो ये डाल के भी जो है कभी कभी हमारा काम हो जाता है, लेकिन ज़्यादातर ये जो गाड़ी है ये कच्चे रास्तों पे चलने वाली है, और कस्टमर कह रहे थे कि हमें एकदम अच्छा काम चाहिए। तो हम इसे रिपेयर ना करते हुए डायरेक्ट अगर हम चेंज कर देते हैं तो ये 5 साल से 6 साल आराम से ये जो है आपका समय निकाल देगी, ना निराश बिल्कुल नहीं करेंगे आपको। और गाड़ी जो है एकदम साउंडलेस हो जाएंगी, कुछ भी साउंड हल्का सा भी इसके अंदर रहने वाला नहीं होगा। तो इसीलिए जो है इसकी डायरेक्ट कंप्लीट रैक चेंज कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ज़्यादा महंगी नहीं है। अगर हम इसे रिपेयर भी करते हैं तो आसपास उतना ही खर्चा चले जाएगा आपका, जैसा स्टीयरिंग एंड है, रैक एंड है, रबर बूट है, इसकी किट है, इसमें ग्रीस लगेगा, यानी हर चीज़ आपको जो है ऑयल सील वगैरह, तो कुछ चीज़ें पार्ट नहीं मिलती। लेकिन अगर हम इतना सब कुछ ये करके भी अगर हमारी रैक नहीं चलेंगी तो फिर क्या फ़ायदा। तो इसीलिए जो है हम डायरेक्ट इसमें कंप्लीट रैक डाल दीजिए, और 5 साल से 6 साल के ऊपर आप एकदम मुक्त हो जाइए। हाँ, अगर आपकी जो रैक है, गाड़ी आपकी कम चलती है, तो उस कंडीशन में आप जो है डाल सकते हैं। अगर रास्ते अच्छे हैं और आपका चलाना भी, ड्राइविंग अच्छा है, तो फिर आप जो है रिपेयर करके इसे एक बार टेस्ट कर सकते हैं। लेकिन आपको डेली जो है 100 किलोमीटर चलना है, और रास्ता ख़राब मिलता है, कभी अच्छा मिलता है, कच्चा पक्के रास्ते पर अगर गाड़ी चलती है, तो उस कंडीशन में आपकी जो है स्टीयरिंग रैक रिपेयर नहीं चलेंगी, बिल्कुल नहीं चलेंगी। 1-1.5 महीने में ही आवाज़ शुरू हो जाएगा, हो सकता है 1 हफ्ते में ही चालू हो जाए। तो आप जो है सीधा आप एकदम नई रैक डाल दीजिए और एकदम टेंशन मुक्त हो जाइए। तो देख सकते हैं हमने रैक डाल दी है, अभी एक बार आवाज़ सुन लीजिए। तो देख सकते हैं किसी भी तरीके का कोई भी आवाज़ नहीं है। अब ले रहे हैं हम इस पर कच्चे रास्ते पे इसकी एक ट्रायल, जो कि हम गैरेज के सर्कल में लेने वाले, क्योंकि हमारा पूरा जो है कच्चा रास्ता है। इससे आपको आइडिया लग जाएगा आवाज़ कितनी कम हो गई है।
तो देख सकते हैं गाड़ी में कोई भी आवाज़ नहीं है, सिर्फ एक किचन आवाज़ कर रहा है और छोटे मोटे जो उसके डोर पैनल्स होते हैं उसमें से सिर्फ थोड़ी थोड़ी आवाज़ आ रही है। बाकी सस्पेंशन वाइज कुछ भी इसमें नॉइस नहीं है और गाड़ी जो है एकदम परफेक्ट हो चुकी है। तो अब देखते हैं हम हमारी अर्टिगा। तो अर्टिगा अभी जो है गैरेज में लग रही है और इसका भी जो है सस्पेंशन का नॉइस है। तो इस गाड़ी में हम जब स्टीयरिंग मार रहे हैं तब हल्का आवाज़ एकदम सुनाई नहीं देता है, लेकिन जब गाड़ी हम चलाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा जो है ये नॉइस कर रही है। तो सबसे पहले हम इसे देखना है, हमें ये देख सकते हैं हम स्टीयरिंग कॉलम का जो इसका क्रॉस होता है जिसे हम यूनिवर्स भी कहते हैं, इसका प्लेट चेक कर लेना है। चाहे अल्टो हो या कोई भी गाड़ी हो उसे ज़रूर चेक करना है। और उसके बाद हम चेक करेंगे इसका सस्पेंशन, टायर वगैरह सारे चीज़ें खोल के, क्योंकि इसे भी जो है मैंने रैम पर लगा के पहले ही चेक कर लिया था। तो देख सकते हैं इसका जो हमने है, क्योंकि ये जो स्टीयरिंग एंगल इसके अंदर सेंसर होते हैं, तो हमें जो है सही एंगल लेके ही इसका जो है रैक खोलना चाहिए। जैसे कि देख सकते हैं टायर हमने जो है थोड़ा सा लेफ़्ट साइड हल्का सा टर्न मारा है और हमारा जो स्टीयरिंग भी है वो भी लेफ़्ट साइड है। तो देख सकते हैं हमने स्टीयरिंग रैक जो है बाहर निकाल ली है पूरी तरीके से और इसके जो बूट है इसी तरीके से खुले पड़े थे। और देख सकते हैं इसके जो पीछे के शॉक एब्जॉर्बर है ये भी हम चेंज करने वाले हैं। तो अब देखते हैं इसकी स्टीयरिंग रैक। तो इसकी स्टीयरिंग रैक देख सकते हैं इससे पहले भी रिपेयर की गई है। देख सकते हैं इसके अंदर ये बूट जो है इसी तरीके से खुले पड़े थे। इसके एंड जो है स्टीयरिंग एंड ये भी ठीक है और रैक एंड है ये भी ठीक है, लेकिन इसकी जो है ज़्यादातर लोग एक ही काम कर रहे हैं आजकल कि बुशिंग करते हैं तो इसमें स्टीयरिंग एंड रैक एंड डाल देते हैं नहीं, और सस्पेंशन आर्म स्टेबलाइज़र बार ये सारे डाल देते हैं, लेकिन तो भी जो गाड़ी का नॉइज़ जो है जाता ही नहीं है, क्योंकि एक्चुअल जो नॉइज़ होता है वो होता है हमारा वाला स्टीयरिंग रैक के अंदर। तो कस्टमर बड़ा निराश हो जाता है, हमने सब किया वहाँ पर, ये किया वो किया, लेकिन गाड़ी का जो है नॉइज़ नहीं गया। तो देख सकते हैं इसके अंदर जो है इसकी रैक जो है रिपेयर की गई है। देख सकते हैं मैं हल्का सा हाथ से हिला रहा हूँ, देख सकते हैं इसमें जो है हल्का हल्का सा आगे पीछे जो है इसमें प्ले है, जो आप मोबाइल में नहीं दिख पड़ता, लेकिन इसके अंदर जो है ये नॉइस है। और एक बार आपको दिखा देता हूँ, इसके अंदर रैक भी इसकी जो है रिपेयर की गई है। देख सकते हैं इसमें, देख सकते हैं आप जो चेक नट है इसका छन्नी से जो इसे चोट लगा के खोल के जो है इसके अंदर बुश वगैरह डाला गया है, लेकिन ये जो है सक्सेस नहीं हुआ है। तो इसमें भी इसी तरीके से जो रैक की किट आती है यही आती है, कभी मैच होती है कभी नहीं होती है, सेम वही सिचुएशन, कुछ दिन चलेंगी फिर जो है डबल से आवाज़ कर देंगी। तो देख सकते हैं इसमें भी हमने जो है मारुति सुजुकी की ओरिजिनल स्टीयरिंग रैक मंगाई है। देख सकते हैं ये जो है फिट कर दी है, लेकिन ये जो रैक है थोड़ी कॉस्टली है, ये तकरीबन 8,600 के आसपास जो है ये पूरी रैक चली गई है, लेकिन गाड़ी भी जो है महंगी है, इसी वजह से जो है इसकी स्टीयरिंग रैक भी महंगी है। तो इसमें भी देख सकते हैं रैक एंड स्टीयरिंग एंड और पूरा सामान जो है बूट वगैरह ये जो है कम्प्लीटली नया सामान है। तो देख सकते हैं हमने इसमें जो है स्टीयरिंग रैक वगैरह फिट कर दिए और इसमें दूसरा एक भी कोई सामान नहीं डाला है। देख सकते हैं सस्पेंशन आर्म नहीं डाला है, यहाँ तक कि स्टेबलाइज़र बार तक के नहीं डाली है, कुछ भी डाला नहीं, लेकिन इसका जो है साउंड एकदम चले गया है, क्योंकि आवाज़ जो होता है रैक ही में होता है ज़्यादातर। इतना सब कुछ करने के बाद में भी अगर ये प्रॉब्लम नहीं हो रहा है सॉल्व, तो आपका जो रैक में होता है। तो सबसे पहले आप जो है सस्पेंशन का बजट देने से पहले जो इसके रैक ज़रूर चेक कर ले, ताकि आपका पूरा गाड़ी का जो सस्पेंशन नॉइस है वो पूरी तरीके से चले जाए। तो देख सकते हैं ये हमने जो है पुराना सामान पूरा सस्पेंशन का निकाल के रखा है। यही जो चीज़ें हैं जो बारीक हल्की हल्की जो नॉइस है क्रिएट करती है करके हमने इसमें मेन रखा है। देख सकते हैं ये स्टीयरिंग रैक है और ये देख सकते हैं ये हमारा स्टीयरिंग एंड है, इसे स्टीयरिंग एंड कहा जाता है, और ये रहा हमारे रैक एंड। तो इसके अंदर भी जो है प्ले बढ़ने की वजह से आवाज़ करता है। और ये रहा हमारा स्टेबलाइज़र बार, ये कुछ गाड़ियों में रहता है कुछ गाड़ियों में नहीं रहता है। तो देख सकते हैं इस तरीके से ये टाइट होना चाहिए, लेकिन इस साइड से देख लीजिए ये पूरी तरीके से जो है लूज़ हो चुका है, तो छोड़ते बराबर जो है वापस से अपनी पोजीशन ले रहा है। तो ये जो है पूरी तरीके से ख़राब हो गया है। तो ये छोटी मोटी चीज़ें रहती है जो नॉइस करती है। और आखिरी में जो है हमारा ये रहा हमारा स्टीयरिंग कॉलम के जो यूनिवर्सल क्रॉस वगैरह जॉइंट रहते हैं, उसके अंदर भी जो है प्ले आ जाता है। तो ये जो है हम कभी कभी नज़रअंदाज कर देते हैं, जिस वजह से प्रॉब्लम जो है पूरी तरीके से निकल नहीं पाता है।
तो ये जो सारी चीज़ें है ये दूसरे और गाड़ी की है, ताकि मैं बता सकूँ आपको क्या इस चीज़ों से ये प्रॉब्लम होता है। तो हमने जो है 2 गाड़ियों के रैक चेंज किए है, जैसे अल्टो की और अर्टिगा की। तो ये रैक जो है हमने कस्टमर को वापस से दे दी है। तो ये देख सकते हैं, ये जो है पूरी दूसरी गाड़ी की रैक है जो हमारे पास में पड़ी है। तो देख सकते हैं इसमें किस तरीके से इसमें माइनर प्ले है। तो इस तरीके से कोई भी सस्पेंशन में प्ले नहीं होना चाहिए। बोलिए।